कफ सिर्फ कोल्ड ड्रिंक से मासूम बच्चों की मौत के मामले में मध्य प्रदेश पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। दवा कंपनी के मालिक एस रंगनाथन को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। तमिलनाडु के कांचीपुरम स्थित श्रीसेन फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित कफ सिर्फ कोल्ड ड्रिंक मध्य प्रदेश और राजस्थान में 20 से ज्यादा बच्चों की मौत का कारण बना है। तमिलनाडु, केरल, मध्य प्रदेश, पंजाब और अरुणाचल प्रदेश सहित कई राज्यों ने कोल्ड ड्रिंक कफ सिर्फ की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया है। तेलंगाना, कर्नाटक और महाराष्ट्र जैसे अन्य राज्यों ने भी अलर्ट जारी किया है। छिंदवाड़ा के एसपी अजय पांडे ने न्यूज एजेंसी एएनआई को बताया कि श्रीसेन फार्मा के मालिक एस रंगनाथन को बुधवार रात हिरासत में लिया गया। उन्हें तमिलनाडु की चेन्नई की एक अदालत में पेश किया जाएगा और ट्रांजिट रिमांड हासिल करने के बाद मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा लाया जाएगा। ये गिरफ्तारी छिंदवाड़ा पुलिस द्वारा एक बड़े अभियान के बाद हुई है, जो आरोपी को हिरासत में लेने के लिए चेन्नई और कांचीपुरम गई थी। मध्य प्रदेश के मंत्री नरेंद्र शिवाजी पटेल ने बुधवार को कथित जहरीले कफ सिर्फ के सेवन से गुर्दे में संक्रमण के कारण राज्य के 20 बच्चों की मौत के लिए तमिलनाडु सरकार को जिम्मेदार ठहराया। पटेल ने कहा कि दक्षिणी राज्य तमिलनाडु ने गंभीर लापरवाही दिखाई है, क्योंकि राज्य से बाहर जाने वाली दवाओं का निरीक्षण करना उसकी जिम्मेदारी है। पटेल ने ये भी कहा कि मध्य प्रदेश सरकार राज्य में आने वाली दवाओं की जांच करती है, लेकिन ये विडंबना है कि कफ सिर्फ के इस विशेष स्टॉक का परीक्षण नहीं किया गया। कहां से शुरू हुआ विवाद? 2 अक्टूबर को तमिलनाडु के औषधि नियंत्रण अधिकारियों ने घोषणा की कि उनके द्वारा परीक्षण किया गया कोल्ड ड्रिंक सिर्फ का नमूना मिलावटी था। रिपोर्ट में कहा गया है कि नमूने में डायथिलीन ग्लाइकोल 48.6% WV पाया गया, जो एक जहरीला पदार्थ है जो इसकी सामग्री को स्वास्थ्य के लिए हानिकारक बना सकता है। डायथिलीन ग्लाइकोल DEG एक जहरीला पदार्थ है जो किडनी को नुकसान पहुंचाता है। CDSCO द्वारा किए गए निरीक्षण में श्रीसेन फार्मा की फैक्ट्री में DEG के बिना बिल वाले कंटेनर पाए गए। कंपनी कथित तौर पर कफ सिर्फ में 46-48% DEG मिला रही थी, जबकि सीमा केवल 0.1% है। इस बीच सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को जारी एक सलाह में स्वास्थ्य सेवा महानिदेशक DGHS डॉक्टर सुनीता शर्मा ने बाल चिकित्सा आबादी में कफ सिर्फ के तर्कसंगत उपयोग का आग्रह किया।